Hello everyone, welcome to my YouTube channel. In this video, we will study about drug used in treatment of cough. इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे कौन कौन सी ड्रग होती है जिनका यूज़ होता है कफ के ट्रीटमेंट के लिए. एंड इन माय प्रीवियस वीडियो आई हैव एक्सप्लेन्ड अबाउट ड्रग यूज्ड in treatment of asthma. If you haven't watched that video, you can check that video. So guys, without any further delay, let's start the video. So first of all, कफ़ के बारे में पढ़ेंगे कि कफ़ क्या होता है, फिर उसकी क्लासिफिकेशन, जो ड्रग्स यूज़ होती हैं कफ़ के लिए, ठीक है. सो कफ़ क्या होता है? सो कफ़ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है, ठीक है. इससे क्या होता है, जो इरिटेंट और जो ऑब्स्ट्रक्टिव मटेरियल जो रेस्पिरेटरी ट्रैक में एंटर हो जाता है, ठीक है, वो एक्सपील्ड आउट हो जाता है कफ से, मीन्स फोर्सफुली बाहर निकल जाता है. एंड जो रेस्पिरेटरी ट्रैक होता है वो क्लियर हो जाता है, ठीक है. एंड ब्रीथिंग में कोई भी डिफ़िकल्टी फेस नहीं होती फिर, ठीक है. एंड जो कफ़ होता है वो मेनली दो टाइप का होता है, एक प्रोडक्टिव कफ़, एक नॉन प्रोडक्टिव कफ़. जो प्रोडक्टिव कफ़ होता है उसमें म्यूकस सिक्रेशन होती है, ठीक है. बट जो नॉन प्रोडक्टिव कफ़ होता है उसमें म्यूकस सिक्रेशन नहीं होती. एंड ये वेट कफ़ होता है, बट जो नॉन प्रोडक्टिव कफ़ होता है ये ड्राई होता है. ये कफ़ होता है जो प्रोडक्टिव कफ़ होता है उसको सुप्रेस करना क्या होता है, हार्मफुल होता है, ठीक है, क्योंकि इसकी वजह से इन्फेक्शन भी हो सकता है, इसलिए इसको सुप्रेस करना हार्मफुल होता है. एंड जो प्रोडक्टिव कफ़ होता है ये जो एयरवे होता है उसको क्लियर कर देता है. बट जो नॉन प्रोडक्टिव कफ़ होता है ये यूज़लेस होता है एंड इसको सुप्रेस किया जा सकता है. सो गाइस, जो ड्रग होती हैं जिनका यूज़ किया जाता है कफ़ के ट्रीटमेंट के लिए वो होती है एंटी कफ़ ड्रग. नेक्स्ट हम पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ एंटी कफ ड्रग, ठीक है. कुछ ड्रग होती हैं जो ड्राई कफ के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होती हैं, कुछ वेट कफ के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होती हैं. सो फर्स्ट क्लासिफिकेशन इज़ एंटीटूसिव्स, ठीक है. सो जो एंटीटूसिव्स होती हैं ये ड्राई कफ के ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होती हैं. फर्स्ट इसके अंदर ड्रग आती है कोडीन, नेक्स्ट फोलकोडीन, नोस्कैपिन एंड डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन. ये कुछ ड्रग आती हैं इसके अंदर. सेकंड क्लासिफिकेशन होती है फेरेंजियल डीमल्सेंट्स. ये भी ड्राई कफ के ट्रीटमेंट में यूज़ होती हैं. सो इसके अंदर जो ड्रग आती हैं वो होती हैं लोजेंजिस, लिंक्टस, लिक्वराइज एंड ग्लिसरीन. नेक्स्ट क्लासिफिकेशन इज़ एक्सपेक्टोरेंट. सो ये वेट कफ के ट्रीटमेंट में यूज़ होती हैं. इसके अंदर जो ड्रग आती हैं वो हैं सोडियम एंड पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, अमोनियम क्लोराइड, ग्वाइफेंसिन. नेक्स्ट क्लासिफिकेशन में ड्रग आती हैं म्यूकोलाइटिक्स. म्यूकोलाइटिक्स मेनली वेट जो कफ होता है उसके ट्रीटमेंट में यूज़ होती हैं, ठीक है. जो प्रोडक्टिव कफ होता है वेट उसके ट्रीटमेंट में इसके अंदर ड्रग आती है एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टिन, ब्रोमोहेक्सिन एंड कार्बोसिस्टिन. सो एंटी कफ ड्रग की जो क्लासिफिकेशन है उसके बाद हम पढ़ेंगे इस के मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन के बारे में. सो जो ड्रग यूज़ होती हैं कफ के ट्रीटमेंट के लिए उनका मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन क्या होता है. सो इनहिबिट द कफ रिफ्लेक्स बाय सुप्रेसिंग द कफ सेंटर प्रेजेंट इन सेंट्रल नर्वस सिस्टम दैट इज़ मेडुला. सो ये इनहिबिट करती है कफ के रिफ्लेक्स को सुप्रेस करके. जो कफ सेंटर प्रेजेंट होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, कफ सेंटर कौन सा होता है, मेडुला, उसको ये ड्रग सुप्रेस कर देती है. जिससे क्या होता है, जो थिकनेस होती है और जो विस्कोसिटी होती है, ठीक है, ब्रोंकियल सिक्रेशन की, वो रिड्यूस हो जाती है एंड इंक्रीज़ हो जाता है जो म्यूकस का जो फ्लो होता है वो, जिसकी वजह से म्यूकस ईज़िली रिमूव्ड हो जाती है कफिंग के थ्रू. ये इसका मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन था. नेक्स्ट जो एंटी कफ ड्रग हैं उनके क्या क्या इंडिकेशंस या यूजेस होते हैं.
सो इन ड्रग्स का यूज़ होता है मेनली जो ड्राई कफ हो गया, अनप्रोडक्टिव और वेट कफ हो गया उसके ट्रीटमेंट में, ब्रीथिंग इलनेस में, रेस्पिरेटरी डिजीज़, थ्रोट इरिटेशन, ब्रोंकाइटिस के ट्रीटमेंट में यूज़ होता है। ब्रोंकाइटिस में इन्फ्लामेशन हो जाती है ब्रोंक्यूल्स की, उसके ट्रीटमेंट में, एम्फाइसीमा में, एंड एज अ पेन किलर फॉर्म में भी ये यूज़ होता है। नेक्स्ट, इस ड्रग के एडवर्स इफ़ेक्ट और साइड इफ़ेक्ट होते हैं कुछ। ये ड्रग माइल्ड सेंट्रल नर्वस सिस्टम डिप्रेशन कोज करता है, डिजीनेस, ड्राउजीनेस, एडिक्शन कोज करता है, कॉन्स्टिपेशन, हेलुसिनेशन, सेडेशन, ड्राई माउथ एंड हेडेक। ये कुछ साइड इफ़ेक्ट और एडवर्स इफ़ेक्ट है इस ड्रग के। नेक्स्ट, इस ड्रग के कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशन होते हैं कि कब ये ड्रग नहीं देनी चाहिए। जो स्मॉल चिल्ड्रन होते हैं उनको ये ड्रग नहीं देनी चाहिए, ठीक है। जो अस्थमेटिक पेशेंट होते हैं उनको नहीं देनी चाहिए ये ड्रग। हाइपर सेंसिटिविटी के पेशेंट हैं उनको नहीं देनी चाहिए। जो एलर्जिक कंडीशन होती है उस कंडीशन में नहीं देनी चाहिए। गैस्ट्रिक अल्सर्स होते हैं पेशेंट को, जब नहीं देनी चाहिए ये ड्रग। सो इसके अंदर मैं कोडीन ड्रग को एक्सप्लेन करूँगी। सो गाइस, जो कोडीन ड्रग होती है इसके इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ेंगे पहले। सो ये जो ड्रग होती है ये एक ओपियम एल्केलॉइड ड्रग होती है, ठीक है। ये सिमिलर होती है मॉर्फिन से, बट ये लेस पोटेंट होती है मॉर्फिन से, ठीक है। एंड जो कोडीन होती है ये ड्रग हम पढ़ते हैं जो एंटीटूसिव्स ड्रग्स हैं उनके अंदर पढ़ते हैं हम। नेक्स्ट, इसकी डोज के बारे में पढ़ेंगे। सो 10 to 60 mg यूजुअली ये दी जाती है, ठीक है। एंड अडल्ट्स में इसकी जो डोज होती है कफ सिरप में ये 10 to 30 mg ओरली ली जाती है डेली। नेक्स्ट, इसकी फार्माकोकाइनेटिक्स के बारे में पढ़ेंगे। सो गाइस, फार्माकोकाइनेटिक्स में हम पढ़ते हैं कि जो बॉडी होती है वो ड्रग के साथ क्या करती है, मीन्स जो ड्रग है उसका मेटाबॉलिज्म कहाँ होता है, एक्सक्रिएशन कहाँ होता है, एब्जॉर्प्शन कहाँ होता है, ये सब पढ़ते हैं। सो जो कोडीन है उसको ओरली लिया जाता है, ओरली एडमिनिस्टर किया जाता है, ठीक है। देन इसका डिसइंटीग्रेशन और डिसोल्यूशन होता है स्टमक से, मीन्स ब्रेक डाउन, डिसइंटीग्रेशन, एंड देन ये सॉल्यूशन फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है स्टमक में जाकर। देन इसका जो मेटाबॉलिज्म है वो लीवर में होता है एंड ये एक्सक्रिएट आउट हो जाती है किडनी से यूरिन के थ्रू। नेक्स्ट वी विल स्टडी अबाउट मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और फार्माकोडायनामिक्स ऑफ ड्रग कोडीन। सो जैसे ही जो पर्सन है वो कोडीन ड्रग को एडमिनिस्टर करेगा तो ये सुप्रेस कर देंगी जो कफ सेंटर प्रेजेंट होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम में, ठीक है, उसको सुप्रेस कर देंगे। कफ सेंटर कौन सा होता है, मेडुला, ठीक है, उसको सुप्रेस कर देगी ये ड्रग, जिससे क्या होगा, जो सुप्रेशन हो जाएगा कफ का। नेक्स्ट वी विल स्टडी अबाउट यूजेस और इंडिकेशंस ऑफ ड्रग कोडीन। सो गाइस, इस ड्रग का यूज़ किया जाता है, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है जो ड्राई और अनप्रोडक्टिव कफ का, उसके लिए ये माइल्ड पेन किलर के फॉर्म में यूज़ किया जाता है इसको। नेक्स्ट हम इसके एडवर्स इफ़ेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। सो क्या क्या एडवर्स इफ़ेक्ट होते हैं इसके। माइल्ड सीएनएस डिप्रेशन, ये एक माइल्ड सेंट्रल नर्वस सिस्टम डिप्रेशन कोज करते हैं, ठीक है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर। ड्राउजीनेस, कॉन्स्टिपेशन और एडिक्शन इसके कुछ एडवर्स इफ़ेक्ट होते हैं। नेक्स्ट, इसके कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशन होते हैं। जो चिल्ड्रन होते हैं, मीन्स किन को ये ड्रग नहीं देनी चाहिए, ठीक है, जो चिल्ड्रन होते हैं 1 साल से कम एज के, उनको ये ड्रग नहीं देनी चाहिए, एंड जो अस्थमेटिक पेशेंट होते हैं उनको। नेक्स्ट कुछ नर्सिंग नोट्स होते हैं। सो आफ्टर टेकिंग ड्रग अवॉइड ड्राइविंग और हैवी मशीनरी वर्क। सो इस ड्रग को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए, ठीक है, पर्सन को, और हैवी मशीनरी वर्क नहीं करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये सेडेटिव होती है ये ड्रग और ये सुप्रेस कर देती है सेंट्रल नर्वस सिस्टम को। एंड इस ड्रग को लेने से पहले एसिस करना चाहिए, जो रेस्पिरेटरी रेट होता है पर्सन का, ठीक है, वो एसिस करना नेसेसरी होता है। नेक्स्ट ड्रग होती है फोलकोडीन।
सो इसका इंट्रोडक्शन क्या होता है, ये जो ड्रग होती है ये ओपियोइड होती है, ओपियोइड कफ सुप्रेसेंट होती है, ठीक है, एंटीटूसिव ड्रग होती है ये इसका लिटिल और नो एनाल्जेसिक इफ़ेक्ट होता है। नेक्स्ट इसकी फार्माकोकाइनेटिक, इस ड्रग को भी ओरली लिया जाता है, ठीक है, इसका जो डिसइंटीग्रेशन है एंड डिसोल्यूशन है वो स्टमक में होता है, मेटाबॉलिज्म इसका लीवर में होता है एंड ये एक्सक्रीट आउट होती है किडनी से यूरिन के थ्रू। नेक्स्ट इसके मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन के बारे में पढ़ेंगे। सो जो फोलकोडिन ड्रग होती है सुप्रेस कर देती जो कफ सेंटर प्रेजेंट होता है, ठीक है, उसको जो कफ सेंटर होता है मेडुला एब्लेंगेंटा उसको सुप्रेस कर देती है, ठीक है, ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम में प्रेजेंट होता है ये कफ सेंटर, जिससे कफ सुप्रेस हो जाता है। इसके यूजेस क्या क्या होते हैं, ये सिम्टोमेटिक जो ट्रीटमेंट होता है ड्राई कफ का और अनप्रोडक्टिव कफ का उसके ट्रीटमेंट में यूज़ होती हैं। नेक्स्ट इसके कुछ एडवर्स इफ़ेक्ट होते हैं जैसे वॉमिटिंग, ड्राउजीनेस, कन्फ्यूज़न, स्पूटम रिटेंशन, गैस्ट्रोइंटेस्टिनल डिस्टर्बेंसेस, नोज़िया, कॉन्स्टिपेशन, स्किन रिएक्शन। नेक्स्ट इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन, किन को नहीं देनी चाहिए ड्रग, जो चिल्ड्रन होते हैं 6 साल से कम एज के उनको, जो अस्थमेटिक पेशेंट होते हैं उनको नहीं देनी चाहिए एंड जो एलर्जिक होते हैं फोलकोडिन से उनको। ऐसे ही जो नोज कैपिन ड्रग होती है ये ओपियम एल्केलॉइड होती है ये भी, ठीक है, ये भी एक पोटेंट एंटीटूसिव इफ़ेक्ट शो करती है। ऑर्डरलेस होती है ये, वाइट क्रिस्टलाइन पाउडर होता है, ठीक है, नारकोटिक नहीं होती है एंड नो एनाल्जेसिक इफ़ेक्ट, इसका नारकोटिक और एनाल्जेसिक इफ़ेक्ट नहीं होता। इसको भी ओरली लिया जाता है स्टमक में और डिसइंटीग्रेट होता है इसका एंड डिसोल्यूशन होता है, मेटाबॉलिज्म लीवर में होता है, ठीक है, ये भी एक्सक्रिएट होती है किडनी से यूरिन के थ्रू। ये इसका फार्माकोकाइनेटिक्स था एंड इसका मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन भी सेम रहेगा, ठीक है, ये सुप्रेस कर देगी कफ सेंटर जो प्रेजेंट होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम के अंदर जो मेडुला ओब्लिंगेंटा है उसको। इसके यूजेस होते हैं जो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट होता है ड्राई अनप्रोडक्टिव कफ का, वूफिंग कफ, स्पाज्मोडिक कफ, ठीक है, उसमें ये यूज़ होती है एंड ये पेन किलर फॉर्म में भी यूज़ होती है। नेक्स्ट इसके कुछ एडवर्स इफ़ेक्ट एंड साइड इफ़ेक्ट जैसे हेडेक, नोज़िया, ड्राइनेस ऑफ माउथ, ड्राउजीनेस एंड इसके कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशन होते हैं जैसे इस ड्रग का मेन कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या होता है, किनको नहीं देनी चाहिए, मेनली जो अस्थमा के पेशेंट होते हैं उनको नहीं देनी चाहिए ड्रग, क्योंकि ये जो ड्रग होती है ये हिस्टामाइन को रिलीज़ करती है एंड जो ब्रोंकियो कॉन्स्ट्रिक्शन कोज करती है ये ड्रग, ठीक है, जो अस्थमा के पेशेंट होते हैं उनके अंदर, इसलिए नहीं देनी चाहिए। और हाइपर सेंसिटिविटी होती है जिन पेशेंट को इस ड्रग से, उनको नहीं देनी चाहिए। इसकी डोज होती है अडल्ट में 50 mg to 30 mg 6 आवरली एंड 2 से 5 साल के एज के जो बच्चे होते हैं उनमें 2 mg to 5 mg एंड 6 से 12 साल की एज में 5 mg to 12 mg। ऐसे ही डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड ड्रग होती है, ये भी क्लासिफाइड की जाती है एंटीटूसिव ड्रग के अंदर, ठीक है, ये एंटीटूसिव ड्रग होती है। ये जो ड्रग होती है ये कॉन्स्टिपेशन और एडिक्शन कोज नहीं करती दूसरी ड्रग्स की जैसे, ये ओपियोइड कंपाउंड होती है एंड ये जो म्यूकोसिलियरी फंक्शन होता है उसको डिस्टर्ब नहीं करती। नेक्स्ट इसका जो फार्माकोकाइनेटिक क्या है, ठीक है, उसके बाद मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन पढ़ेंगे। ये ड्रग भी ओरली ली जाती है, इसका डिसइंटीग्रेशन, ब्रेकडाउन और डिसोल्यूशन स्टमक में होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन, मेटाबॉलिज्म लीवर के अंदर एंड एक्सक्रिएट आउट होता है किडनी के थ्रू यूरिन फॉर्म में। ये भी इसका मैकेनिज़्म ऑफ एक्शन क्या होता है, ये सुप्रेस कर देती जो कफ सेंटर होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम में उसको, जिसकी वजह से सुप्रेस हो जाता है कफ। नेक्स्ट इसके यूजेस, ये यूज़ होती है जो ट्रीटमेंट होता है ड्राई और अनप्रोडक्टिव कफ का उसके लिए एंड माइल्ड पेन किलर होती है। इसके कुछ एडवर्स इफ़ेक्ट होते हैं जैसे सेडेशन, हेलुसिनेशन, ड्राउजीनेस एंड कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या होते हैं इस ड्रग को, ये अवॉइड करनी चाहिए, जो चिल्ड्रन होते हैं 1 साल से कम एज के उनको नहीं देनी चाहिए एंड इस ड्रग को अस्थमेटिक पेशेंट को नहीं देना चाहिए।
So guys, that's it for today. I hope you understood the topic, and in our next video we will study about gout, drug used in treatment of gout. And thank you for watching my video. If you really liked my video, then don't forget to like and subscribe to my channel, and also hit the bell icon to get notification of my next video.